जय हिंद दोस्तों, बाबा प्रेमानंद जी की वीडियो से प्रेरित होकर दारू सिगरेट अंडा चिकन छोड़ के जीरो से वर्कआउट करने का आज मेरा 244वां दिन है। आज हम लेग का वर्कआउट कर रहे हैं। तो सबसे पहले अपने लेग के करते हैं वार्म अप। इसके बाद 4 सेट लगाता हूं मैं लेग स्क्वेट के। इसके बाद 4 सेट लगाता हूं लेग एक्सटेंशन के। 5 सेट लेग प्रेस के लगाता हूं और हैमस्ट्रिंग के लगाता हूं 4 सेट। इसके बाद मेरी फेवरेट एक्सरसाइज सुमो स्क्वेट के लगाता हूं डंबल के साथ 4 सेट और लेग कर्ल के 4 सेट लगाने के बाद 4 सेट लेता हूं शोल्डर के लिए डंबल फ्लाई के। इसके बाद घर आके खाना खा के निकल जाते हैं अपने ऑफिस वर्क के लिए, जहां अपने 9 घंटे का ऑफिस वर्क खत्म करने के बाद सीधा निकल पड़ते हैं रात को वॉकिंग एंड रनिंग के लिए। सबसे पहले 1.5 घंटे में चल के अपने 10,000 स्टेप कंप्लीट करता हूं। थोड़ी सी पीटी एक्सरसाइज और थोड़ी सी नी जंपिंग करके आज के दिन को करते हैं अलविदा। जय हिंद दोस्तों।